फॉर द आईयू ऑन सैटरडेज I had to appear in the Delhi High Court that day. It was a day when I was not feeling well, so I decided to appear from office. I decided to request for virtual hearing. These days, if you still want to go for the virtual mode, some judges say that you have to request one day in advance. Some say you can just come and state why you are not able to come physically to the court and they will hear you out most of the times. But many judges are also very reluctant to hear you virtually. In any case, I was allowed virtual hearing that day. But I must tell you that if you are waiting for your matters for the day, instead of sitting alone, instead of not doing anything, you can listen to other people's arguments, to your seniors' arguments, to your fellow advocates' arguments being presented, the problems that they are encountering in their cases. That makes you learn a lot. And I have learned a lot by observing court proceedings. तो आप सब देख रहे हो कि दिल्ली हाई कोर्ट में या किसी भी हाई कोर्ट में और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में भी इनफैक्ट बहुत टाइम लगता है अपनी हियरिंग के लिए प्रिपेयर करने में. बट ऐसी चीज़ भी है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और आपको गारंटीड रिजल्ट्स निकल के आए हैं. वो हैं अनअकैडमी के फ्री स्पेशल क्लासेस, फ्री कोर्सेज, फ्री कंटेंट एंड फ्री मॉक टेस्ट सीरीज. इनफैक्ट इफ़ यू वॉन्ट टू प्रिपेयर फॉर जुडिशरी, यहाँ पे आपको हर चीज़ मिलेगी. पहले अगर आप डेमो लेना चाहते हो तो आपको बहुत सारा फ्री मटेरियल, स्टडी मटेरियल भी इनफैक्ट कहीं ना कहीं मिल जाएगा. टेस्ट सीरीज़ आपको, वो भी ऐसी है जिसमें आपको एनालिटिकल अप्रोच भी निकल के आएगी बाद में, इस तरह की टेस्ट सीरीज़ देने के लिए मिलेंगी. उसके बाद अगर आपको स्पेशल क्लासेस से लगता है कि द मनी दैट यू आर गोइंग टू स्पेंड इवेंचुअली विल बी वर्थ द प्राइस, तो फिर आप वहाँ पे डिसाइड करके ये चीज़ कर सकते हो. बट अगर जुडिशरी के लिए प्रिपेयर करना है तो आई वुड सजेस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार जाके पहले स्पेशल क्लासेस ज़रूर अटेंड करके देखो. चाहे कोई भी ऐप हो, कोई भी क्लासेस हो, कोई भी मेंटोर या कोई भी टीचर हो, आपको उनके वेज के साथ जेल हो पाना बहुत ज़रूरी है. यहाँ पे पहले ये अपॉर्चुनिटी लेके ज़रूर देख लेना. इन सारे के सारे सब्जेक्ट्स पे आपको स्पेशल क्लासेस मिलेंगी, यानी कि एक्सपर्ट्स आएंगे और सब कुछ आपको पढ़ाएंगे. हर दिन पे वीक के आपको ये अलग अलग तरह के टेस्ट अलग अलग सब्जेक्ट के मिलेंगे. आई डोंट थिंक यू शुड वेट एनी फर्दर. यूज़ द कोड वी लॉगिश, लिखा हुआ है यहाँ पर, अगर आपको इस फ्री टेस्ट सीरीज को अनलॉक करना है या स्पेशल क्लासेस देखनी है तो. So today is the day when I have to appear before the Delhi High Court in three matters, when we have three matters listed there. But I was unable to go to the court due to certain medical reasons. First reason being I had some cold and cough for which I didn't want to expose myself and I didn't want to create trouble for others as well. Second reason being I got my menstrual cycle and that is why all this got even more worst for me. And I'm just not feeling well. I told you people that I have an injury in my thumb as well. But let's see, although there is no direction to stop video conferencing totally, but the honorable courts are sometimes reluctant to allow you to appear through the video conference and argue for your matter. Let's see what happens. I will try to take leave of the court and appear virtually only. And if they say I'd appear physically, I'd be very polite there. That's what we should do when we are before the court. We should also understand that if court is placing some rules, they are making some rules, they are doing so for the benefit of the society as a whole. And if you think you want to oppose them, if you think you're against those rules, then also you should say, you should convey your point very politely, very nicely, so that the other person also understands the gravity of your case. Let's see what happens. So the Honorable Judge was kind enough to have allowed me to appear virtually. He noted our submissions and the cases for the day have been concluded. Now we have to prepare for two matters which are very important for us. In one we have to prepare a reply, that's a civil matter. And in the other one, we have to supply judgments to the court on the day of hearing, on the day of arguments, and therefore we have to prepare that compilation. So whenever you want to give or rely upon certain judgments, certain court decisions,
you are required to give compilations to the court, because otherwise court needs something to refer to. For example, if I say that I am referring to this judgment, I am referring to Priyanka Srivastava judgment, court will say I do not have the copy of that judgment, please supply it to me. Therefore, I must have a compilation ready in case I want the court to refer to any of the orders or judgments from the Supreme Court, High Court, any of the courts alike. And that's what we are going to do today. अगर हाई कोर्ट है तो हाई कोर्ट में बहुत सारे जजेस कॉजलेस में क्लियर कर देते हैं कि आपको एटलीस्ट 24 आवर्स पहले सप्लाई करनी है, वो रीडर के ईमेल पे भेजनी होती है सारी जजमेंट्स का कंपाइलेशन हियरिंग से 24 घंटे पहले. बाकी कुछ जजेस ये भी अलाउ कर देते हैं कि आप उसी दिन सुबह दे दो या फिर पहले दे जाओ, नो प्रॉब्लम इन दैट. बट ये चीज़ें याद रखो कि हमेशा एडवांस कॉपी सप्लाई कर देनी ज़्यादा अच्छी होती है, या फिर उस दिन सुबह कर दो. कंपाइलेशन एक प्रिपेयर करके रखो, उसकी एक कॉपी अपने पास भी रखो और रेलेवेंट पैराज आप उन्हें दिखाते रहो. हाईलाइट जहाँ करना आपको अलाउ करते हैं वहाँ करो, नहीं करते तो नहीं करो. हाईकोर्ट में कर रहे हो तो बुक मार्क भी से जरूर करना होता है. मूव एन एप्लीकेशन फॉर डिस्चार्ज बिफोर द स्पेशल कोर्ट ऑन दिस ग्राउंड दैट दे हैव नॉट टेकन परमिशन फ्रॉम द कंसर्न्ड मैजिस्ट्रेट अंडर सेक्शन 155 सबसेक्शन 2 बिकॉज ना. अच्छा, जो जजमेंट है ना आपके सामने, ये हमें बिल्कुल ठीक से बता देती है कि क्यों हर रोज़ आपको सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट चेक करना या फिर न्यूज़पेपर्स में से पता रखना कि कोर्ट्स में क्या चल रहा है, या फिर किसी भी सोर्स के थ्रू. अब तो बहुत सारे ऑनलाइन सोर्सेज भी हैं, बार एंड बेंच, लाइव लॉ, कितने सारे अलग अलग तरह के. तो मैंने आपको टॉप 2 बता दिए जिनके नाम आ जाते हैं. इस जजमेंट में कुछ ऐसी चीज़ आई थी जो इंस्टेंटली हमारे एक कुछ केसेस के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन गई थी. बहुत रिसेंटली डिलीवर्ड जजमेंट थी, और इनफैक्ट इसके जजमेंट को पूरा पढ़ने के बाद, इसके आर्ग्यूमेंट्स को एनालाइज करने के बाद, हम लोग को बहुत हेल्प मिली अपना वो रिप्लाई क्रिएट करने में, अपने केस के लिए प्रिपेयर करने के लिए. ये जजमेंट वैसे तो पॉक्सो एक्ट पे बेस्ड है, बट इसको CRPC से रिलेट करके भी बहुत ज़्यादा पढ़ा हुआ है, क्योंकि बात जो थी ना वो यहाँ पे ये थी कि ऑफेंस कॉग्निजिबल है या नहीं. काफ़ी ऑफेंसेस होते हैं जिसमें ऐसी ना कन्फ्यूजन सी रहती है, तो ये जजमेंट उसी पे आप भी जाके पढ़ सकते हो. ठीक है, सही बात है इसकी कि ऑर्डर 7 रूल 11 की एप्लीकेशन किसी भी स्टेज पे आ सकती है, लेकिन मेंटेनेबिलिटी वाली जो बात है ना. मेंटेनेबिलिटी वाली बात को ये किस तरीके से कह रहा है? ये कह रहा है कि मेरे को परमिशन मिल गई, उसके बाद मेंटेनेबिलिटी